बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जुएद भट्टी, आप देख रहे हैं सुपर पंजाब टीवी। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें। शुक्रिया। 10,500 दरगाह ले ला 6 महीने का 10,500 रुपये का मुल है। तो प्यार में पता किन्ने का हो जाएगा जी? प्यार में पता नहीं, मुल इंदा 12,000 मुल का 12,000 तो प्यार में पता 10,500 है। ये हुन वीडियो साडी किहड़े इलाके चलेगी? अपना नंबर लाओ मैंने पहले की नंबर है अपना जगह ले ला के पसंद आ जाता तुहाडा वाला 0305 0305 48 48 97 48 92 97 48 97 145 145 ते जिला अपना गुजरात ही इलाका हफ्साबाद है। हफ्साबाद हफ्साबाद का बड़ा प्यारा लीला माशाल्लाह है। ये किसी भाई पसंद है तो रब्ता कर सकते हैं जी। माशाल्लाह पूरी खुरली का रेट भी पूछने भाई रेट भी बकरियां दे पूछ बड़े प्यारे ले लेने माशाल्लाह। ले ले दोनों बहा लिए तो फिर तो ना अपने चलो मोल शोल भी दसने किन्ने किन्ने मोल का ले लेना की हिसाब आवे पुछना भाई ना। आज ही थोड़े ले लेने हैं किधे ले लेने हैं? कितनी उम्र ले लिया दी जोड़ा ही किन्नी उम्र दे दी? 17-18 महीने देसी ना तरह के देसी नस्ली ले लेने हैं। मोने देसी ले ले हैं। उम्र कितनी दसी है? 6 महीने ते खीरे ने ले की मुल शोल करांदा? 35,000 रुपया जोड़ी दा ते को प्यार मोहब्बत करके बंदे के पसंद आ जाता कहता या को सस्ते करा के दो तो फिर कर लांदे जे को आ जाएगा ते 10 तो कितना का प्यार हो जाएगा? 2-3,000 छड़ना दे तरीक आधार हो जाएंगे हैं 32,000 दे 32,000 दे। चलो अपना मोबाइल नंबर दे छो दिखाओ। 0316 4403 918 की ना अपना ले ले 32,000 माशाल्लाह बड़े प्यारे ले लें। 2 देसी ले लें 32,000 रुपये।